ये एक वॉशिंग मशीन है 260 ES प्लस। ये एक वॉशिंग मशीन है, इसमें स्पिन में चलते हुए बहुत ज़्यादा साउंड आता है। तो आप इसमें देखें, ऊपर जो इसका स्पिन बास्केट होता है, बास्केट के ऊपर ये रिंग होता है। इस रिंग में अगर पानी नहीं होगा तो इस पानी की वजह से साउंड आता है, और अगर इसका गियरबॉक्स फॉल्टी है तो गियरबॉक्स की वजह से साउंड आता है। लेकिन इस वॉशिंग मशीन में ये देखें, ये होल ऊपर जॉइंट इसके अलग हुए हैं, तो इसकी वजह से यहाँ से इसके अंदर जो पानी होता है वो पानी निकल गया, तो ये बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। पानी कंपनी ऐसे ही नहीं डालती, पानी एक लेवल के थ्रू होता है कि हम वॉशिंग मशीन में लेवल बना रहे। तो ये पानी अगर आप निकल जाता तो रिंग चेंज कर दें, वरना आपको सोने नहीं देगी वॉशिंग मशीन जब तक चलती रहेगी। ओके।